ये आकाश भी बोलता है। जो आपको खाली आकाश दिखाई दे रहा है, खाली तो ये नहीं है, बस आपको दिखाई दे रहा है, ये भी बोलता है। आप नहीं बोलते, ये पशु पक्षी ही नहीं बोलते, ये भी बोलता है। फिर भी आपको ये बोलते हुए सुनाई नहीं देता है, वो क्यों? इस विज्ञान को, साइंस को समझेंगे। नमस्ते, मैं पवन यादव, रामपुरा झज्जर, हरियाणा, एनसीआर दिल्ली से। ये आकाश बोलता है, लेकिन हमारे कान उस आवाज की पकड़ नहीं कर पाते हैं। हमारे कान कुछ थोड़ी ही आवाजों को पकड़ कर पाते हैं, जैसे पशु पक्षियों की, हवा की आवाज, पंछियों की आवाज, कुछ आवाजों की ही पकड़ करते हैं। लेकिन आकाश की आवाज को ये कान पकड़ नहीं कर पाते हैं, क्योंकि कान की रेंज से बाहर है। आपने टीवी पे देखा होगा या पुराने जमाने की जो किताबें हैं उसमें पढ़ा होगा कि आकाशवाणी होती है, निश्चित ही आकाशवाणी होती है। और ये आकाश 24 घंटे ही बोल रहा है, ये चुप भी नहीं रहता है। जो आकाश की आवाज है उसकी पकड़ करता है हमारा सूक्ष्म शरीर। और सूक्ष्म शरीर का भी एक तत्व है, एक पार्टिकल है, जिसको कहते हैं कर्ण इंद्री। कर्ण इंद्री का मतलब ये है बारीक पदार्थ है, वैज्ञानिक अभी उसकी खोज नहीं कर पाए हैं। है तो मौजूद, लेकिन पकड़ में नहीं आया, अभी उसकी खोज नहीं हुई है। हमारा सूक्ष्म शरीर के जो तत्व होते हैं, पदार्थ होते हैं, वे आकाश की आवाज की पकड़ करते हैं। ये मोटे कान, जो बाहर वाले कान हैं, 2 कान आपके भी हैं और जीवों के भी हैं, ये आकाश की आवाज की पकड़ नहीं कर पाते। इसलिए आपके दिमाग में हमेशा कोई ना कोई आवाज आती रहती है, गूंजती रहती है। वो जो आवाज गूंजती है, वो आवाज की पकड़ आपका, हमारा, सभी जीवों का सूक्ष्म शरीर करता है। दिमाग में कोई ना कोई बात चलती रहती है, आवाज गूंजती रहती है दिमाग में। वो कहाँ से गूंज रही है? वो आपका दिमाग नहीं गूंज रहा है, वो आकाश गूंज रहा है, आकाश की आवाज है। आप क्या समझ लेते हैं उस आवाज को जो आपके दिमाग में गूंज रही है? उसको आप अपनी आवाज समझ लेते हैं, अपने दिमाग की आवाज समझ लेते हैं, जबकि वो आवाज किसकी है? इस आकाश की। यह आकाश हमारे दिमाग के अंदर भी है। ऐसा नहीं है कि खाली जो दिखाई दे रहा है ये ही आकाश है, नहीं नहीं, हमारे दिमाग के अंदर भी आकाश है। वो 24 घंटे गूंजता रहता है। और आप क्या मान बैठते हैं कि हमारे दिमाग में आवाजें गूंज रही हैं, कुछ आवाजें आ रही हैं, 24 घंटे आवाजें गूंज रही हैं। तो ये विज्ञान था, जो वैज्ञानिकों की गलत फहमी है, साइंटिस्ट की गलत फहमी है कि दिमाग में आवाज गूंजती है। नहीं, दिमाग में कोई आवाज नहीं गूंजती। दिमाग के अंदर जो आकाश है वो गूंज रहा है, वो बोल रहा है। तो ये भी एक विज्ञान था जो कि हमने जाना कि आकाश भी बोलता है, गूंजता है। कल फिर जानेंगे किसी गहरे विज्ञान के बारे में, योग विद्या के किसी गहनतम राज के बारे में। ये तो विज्ञान ही है जो मैंने बताया, सूक्ष्म और गहरा विज्ञान है। लेकिन परमात्मा को पाने की कोशिश करें। परमात्मा को पालोगे तो सारा विज्ञान समझ में आ जाएगा, सारी माया इस कुदरत की समझ में आ जाएगी। ब्रह्म सत्य है, बाकी सब मिथ्या, बाकी सब झूठ है, उसमें कुछ भी है। इस बात को समझें कि झूठ का मतलब जो नहीं है, जो हकीकत नहीं है। आपको सिर्फ एहसास हो रहा है ये जगत, ये दुनिया की हकीकत में ये है।
आपको एहसास दिलाया जा रहा है कि हकीकत में है, आपको दिखाया जा रहा है कि ये दुनिया हकीकत में है, हकीकत में नहीं है। जब परमात्मा की प्राप्ति हो जाएगी, आपके शरीर में ब्रह्म प्रकट हो जाएंगे, भगवान प्रकट हो जाएंगे, तो आपको पता लगेगा कि ये दुनिया हकीकत नहीं है, झूठ है। जिसकी इतनी टेंशन करते रहते हो, जिसके बारे में इतना सोचते रहते हो, ये है ही नहीं जो नहीं है उसी के बारे में सोच रहे हो। चलो ठीक है, मैं आपको प्रणाम करता हूँ। मैंने आपके अंदर भगवान को देखा है, और उसी भगवान को जो आपके अंदर विराजमान है, वो ब्रह्म को मैं प्रणाम करता हूँ। मेरा प्रणाम बड़ी प्यार से स्वीकार कीजिए। कल फिर जानेंगे जो आपने दिमाग में गलत फहमियाँ पाल रखी हैं, आपके दिमाग की जो हेलुसिनेशन है, मति भ्रम है, उसको तोड़ने के लिए, जो कि आपको परेशान करके रखता है। तो कल तक के लिए विराम लेते हैं। थैंक यू वेरी मच, फिर बात करते हैं।